वहां इतनी धूल थी कि बार बार मुझे खांसी आ रही थी। देयर वॉज सो मच डस्ट दैट मेड मी कफ रिपीटेडली। फिर मुझे छींक भी आने लगी। देन आई स्टार्टेड स्नीजिंग टू। वह सर्दी के कारण सारा दिन खांसती है। शी हैज बिन कफिंग ऑल डे बिकॉज ऑफ अ कोल्ड। उसने पानी का एक घुट पिया और जोर जोर से खांसने लगा। ही टुक अ सिप ऑफ वाटर एंड स्टार्टेड टू कफ वायलेंटली। बाहर ना ठंड है, लेकिन हवा के कारण और ज्यादा ठंडा महसूस हो रहा है। इट्स कोल्ड आउटसाइड बट द विंड मेक्स इट फील इवन कोल्डर। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड फॉलो फॉर मोर।